أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء صدق الله مولانا العظيم. ماه رمضان شریف نصف کے قریب آ پہنچا اور خوش نصیب لوگوں نے ذوق شوق پیار اور محبت سے روزے رکھے. یہ دن کافی لمبے ہیں مگر جو شوق پر جوانی ہو تو تکلیف کا احساس نہیں ہوتا. بھوکا اونٹ ہوا مستانہ پار چکے دا پارے. مستی شرط ہے. جن لوگوں نے جانیں دی ہیں مال دیے ہیں ہر شے جو ان کے پاس تھی سرکار پر لٹائی ہے جس کا مقصد یہ ان کی محبت میں جوبن تھا اس لیے ان کو کوئی قربانی دینے میں دقت نہ ہوئی. لیکن محبت کو حسن سے تعلق پکڑنے کی عادت ہے. محبت کو عیب سے تعلق پکڑنے کی عادت نہیں ہے. اگر کسی کی محبت عیب سے تعلق پکڑتی ہے تو وہ انسانی فطرت سے بیگانہ انسان ہے. ماہ رمضان اور قرآن کا گٹھ جوڑ وہ ایمان ہے کہ جس وقت ماہ رمضان آئے تو اس کی ظاہری ساری برائیوں کو کنٹرول کر لیتا ہے لیکن قرآن اس کی باطنی برائیوں کو کنٹرول کر لیتا ہے. عقائد صحیحہ بجز قرآن کے ممکن نہیں. اور اصل میں قیادت کا پہلا استحقاق کسی کا دانش ہے. جب جناب طالوت کو بادشاہ مقرر کیا گیا بنی اسرائیل نے کہا انا یکون لہ الملک علینا ونحن احق بالملک منہ لم یوت سعۃ من المال کہ اس کو ہم پر بادشاہی کا حق کیسے پہنچ سکتا ہے اس لیے کہ یہ ایک غریب آدمی ہے اور ہم خاندانی طور پر بہت عظیم لوگوں کی اولاد میں سے ہیں کیونکہ یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں سے جو لاوی بن یہودہ ہیں ان کے خاندان سے نبوت اکثر چلی ہے اور جو جناب بنیامین تھے ان کے خاندان میں نبی کوئی نہیں آیا اور یہ ان کے خاندان میں سے تھے جناب طالوت. انہوں نے کہا کہ انا یکون لہ الملک اس کی نسبی حیثیت بہت کمزور ہے کہ اس کے خاندان کا کوئی بندہ پہلے نبی نہیں بنا. ان کا نبوت کے لیے اس کا انتخاب ہوتا تو پھر تو تمہارا یہ اعتراض درست تھا. ان اللہ اصطفى آدم و نوح وعلی ابراہیم وعلی عمران علی العالمین نبیوں کے انتخاب کے وقت اس کی صحت نسبی اور اس کے خاندانی سلسلہ نسب کو جاننا ضروری ہوتا ہے. یہ نبوت کے لیے نہیں یہ خلافت کے لیے اس کو تیار کرنے لگے. اس کے لیے کیا چیز ضروری ہوتی ہے؟ ایک تو اس کا علم ٹھیک ہو. زیادہ ہو بسطتن فی العلم والجسم پوری روئے زمین پر کسی قیادت کے وقت اس کے سرٹیفکیٹ اس لیے عدالتوں میں پیش ہوتے ہیں کہ کیا علمی طور پر یہ اس استعداد کا آدمی ہے اس قابلیت کا آدمی ہے اس کو آگے چلنے کا حق دیا جائے کیونکہ جن کو پیچھے چلائے گا اس کے پیچھے پیچھے آئیں گے. جو رزلٹ خود اس کو پیش آنے والا ہے وہی اس کے پیچھے چلنے والوں کو پیش آئے گا. تو اس لیے اس کا دماغ کا صحت مند ہونا علمی طور پر روشن ضمیر ہونا قرآن کا زیادہ ہو بسطتن فی العلم والجسم اللہ تعالیٰ نے اس کو علم میں اور جسم میں برتری عطا فرمائی ہے. ایک لیڈر کی قیادت سے جو فائدہ اٹھانا ہے یا اس کی صحت جسمانی ہے وقت پر دورے کرے وقت پر معائنے کرے وقت پر چیکنگ کرے وقت پر انتظامی امور کو ترتیب دے یہ اس کی صحت جسمانی مانگتی ہے. اور علم میں
तदबीर में गलती न खाए और लोगों के अंदरूनी जमायर को भी पहचानता हो, उनके तहजीब व तमद्दुन को भी पहचानता हो, उनकी ज़रूरतों को भी महसूस करता हो, तो उनके लिए वो लायका अमल तैयार करे जो उनके ख़ानदानी हालात की रोशनी में फिट हों। इसका मकसद यह है जिसको कुल कायनात की क़यादत के लिए परवरदिगार ने चुना है उसके लिए ज़रूरी है कि कुल कायनात के उलूम भी उसको हासिल हों। सरकार की मौजूदगी में न किसी दूसरे नबी की ज़रूरत रही, न आइंदा क़यामत तक किसी दूसरे नबी की और रसूल की ज़रूरत है। क्यों? कि दरअसल क़यादत के लिए तो एक ऐसा दिमाग चाहिए जो कुल कायनात के असरार जानता हो, अगर वो कायद कुल कायनात के लिए है तो। सरकार कुल कायनात के कायद हैं, इसलिए कुल कायनात के जो असरार और रमूज हैं वो भी हुजूर के इल्म में होने चाहिए, वगरना मेराज हज़रत मूसा कलीम अलैहिस्सलाम को कोई दूर पर हो गई और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को नारे गुलजार में हो गई तो सरकार को भी मदीना तैयबा बैठे बैठे के दीदार कराया जा सकता था। ला मकान में क्यों ले गए? ताकि सारे मकान के असरार और रमूज भी तू जाने और ला मकान की हकीकतें खुद ने खुद अपनी आंखों से देखी हो। ला मकान में क्या होता तो इस नुक्ता निगाह के तहत परवरदिगार ने इसकी वजाहत फरमाई, हमने जो आप पर किताब नाजिल फरमाई है वो हर चीज का वाज़े बयान देने के लिए, हर चीज की वजाहत के लिए नाजिल की है ताकि हर चीज आप पर आया हो, जब कोई उकदा जब कोई उलझन कौम को पेश आ जाए तो आप उसको सही तौर पर वाज़े तरीके से उसकी रहनुमाई कर सकें। और इस सिलसिले में फन्ने तफसीर में एक अजीब चैप्टर है कि वो कौन कौन सी आयतें हैं नाजुल मक्के शरीफ में हुई हैं लेकिन उनका हुक्म जो है वो मदीना तैयबा हुआ है, और कौन कौन से अहकाम हैं जो मक्के शरीफ में नाफिज हो गए और उनकी आयतों का नजूल मदीना तैयबा में हुआ है। ये बात भी जानने की जरूरत है, लोगों को ये इस पर गलत फहमी होती है इसका नजूल फला मुकाम पर हुआ है इसका इस्तेमाल आप यहाँ करते हैं, ये भी तिबयान लिकुल शय से ताल्लुक रखती है। आपको पता है ये जो हुक्म आर नाजिल हुआ है इससे आज तामील मुराद है या आइंदा कभी तामील कर सकते हैं? मसलन आप देखते हैं इस्लामी तारीख उठाकर देखें, ज़कात मक्के शरीफ में फर्ज हुई है क्योंकि इसका पहला हुक्म सूरह मुज़म्मिल शरीफ में है, अकीम उस्सलात व आतुल ज़कात व अक़रिदुल्लाह क़र्ज़न हसना, नमाजें कायम करो ज़कात अदा करो और अल्लाह ताला को कर्ज हसना दो। ये बिल इत्तिफाक मक्के शरीफ में नाज़िल हुई है लेकिन कभी किसी एक टाइम में भी मक्के शरीफ में ज़कात वसूल नहीं की गई, ना ज़कात का महकमा खड़ा किया गया, ज़कात का महकमा ही मदीना तैयबा में खड़ा किया गया और ज़कात लेने का सिस्टम भी वहीं से शुरू हुआ। इसकी सरकारी तौर पर वसूली होती थी, यह अमवाले ज़ायरा में से है, अमवाले ज़ायरा में इकोनॉमी सिस्टम इस्लाम ने जारी किया है कि जो ज़ायरी ज़ायरी आमने सामने माल होते हैं उनमें से खुदाई हिस्सा कैसा होता है, तो खज़ो मिन अग्नियाएहिम वतरद्दु अला फ़ुक़राएहिम, कुरान कहता है ये गनियों से लिया जाता है और फकीरों पर बांट दिया जाता है। दुनिया भर की ये कैपिटलिस्ट हुकूमतें आने का टैक्स लगाने के जितना रुपया लगाते हैं, हर चीज का टैक्स है और फिर खर्च कहाँ होता है वो इनकी मर्जी पर मौकूफ है, हाजतमंदों को नहीं दिया जाता। टैक्स लेते वक्त अस्पतालों के टैक्स देखो, सेहत के टैक्स ले दो देखो, हर चीज का टैक्स है लेकिन मरीजों को वो सहूलतें अस्पतालों में मुहैया नहीं होती। कितना ही टैक्स लिए जाते हैं लेकिन उनका फ़ायदा अवाम को नहीं पहुंचता। इस्लाम ने पहली पॉलिसी वाज़े की है तो खज़ो मिन अग्नियाएहिम, उनके अमीरों से लिया जाता है व तुरद्दु अला फ़ुक़राएहिम, और उनके गरीबों पर उसको रद्द कर दिया जाता है। अब सरकारी तो जो फरमाए ना नखरा मशरुल अम्बिया ला नाकुल सदका, हम जो नबियों की जमात के लोग हैं हम सदका नहीं खाते,
पूरी उम्मत में इस हुक्म में कोई शरीक नहीं है सरकार के साथ, आले बैत रसूल शरीक है, नकलो आले बैत ने फला या हलल सदका, हम आले बैत इमाम हुसैन के मुंह में से खजूर निकाल ली, इमाम हसन के मुंह में से खजूर निकाल ली, इतनी बात तो सबको याद है लेकिन वजह नहीं पता। फरमाया तहारत में ये मेरे साथ शरीक है, जो चीज मेरी तहारत के खिलाफ है वो मेरी आले बैत की तहारत के भी खिलाफ। मुंह से खजूर निकालना तो समझ में आया है लेकिन ये बात क्यों समझ में नहीं आई। और उसकी तय में राज ये कार फरमा था नखर माशरुल अंबियाए ला नवरसो ला नरसो ला नूरसो, हम जो नबियों की जमात के लोग हैं ना हम कोई विरसा छोड़ते हैं ना विरसा पाते हैं, किसी बाप दादे से विरसा लेकर चलते भी नहीं और अपना विरसा अपनी आने वाली नस्लों के लिए छोड़ते भी नहीं। कि सबका विरसा क्यों नहीं लेते, का सबका विरसा लेने से ये माने निकलते हैं इसके अपने अंदर इस्तेदाद नहीं थी, ये प्यू बाप दादे की जो कैपिटल है जो रासुल माल है जिसको मूड़ी आप कहते हैं असल माल है उसको इस्तेमाल करके इसने अपना काम चलाया है, इसके अंदर नबूवत की ताकत नहीं है। बाप दादे की छोड़ी हुई जायदाद और रुपया कमाया हुआ रुपया पैसा वो इसके इस्तेमाल में आया है। बात अच्छी तरह समझ आ रही है नहीं आ रही? नबी बाप दादे की विरासत क्यों नहीं पाते? का नबूवत का एक मंसब ऐसा है जो पूरी इंसानी जिंदगी से कतन मुख्तलिफ है। तो किस तरह हर इंसान अपने बाप दादे की कमाई खाता है, अपने बाप दादे के मकान में रहता है, अल्लाह करीम जिसको नबी या रसूल बना के भेजता है उसको कहता है तू मेरे साये आतिफत में है, तू मेरी निगाह करम के सामने है, इसलिए बाप दादे की विरासत तलाश न कर, जो कुछ हम देंगे वो लेते जाओ। बाप दादे की विरासत इसलिए नहीं पता ताकि उसके जोरे नबूवत का एहसास हो, ये नबी है और अगर इसको साल में 5 पाउंड भी इसकी आमदनी नहीं है तो फिर भी लाखों पाउंडों वालों को टापल करके छोड़ देगा, ये इसके जोरे नबूवत का राज है। बाप दादे से कुछ नहीं लेगा और आइंदा कुछ नहीं छोड़ेगा, ये इल्जाम पूरी दुनिया की हुकूमतों पर जो है ये पैसे ले लेते हैं लेकिन गरीबों के काम नहीं आते, उनके दुखों में मदद नहीं करते। तो उससे फिर सरकारी द्वारा के लिए कानून बन गया कि तुम ये अपने वारसों में विरसा नहीं छोड़ सकते हो। क्या मतलब? पूरी दुनिया के हुक्मरानों पर ये इल्ज़ाम है जो कुछ इन्होंने कमाया है अपनी औलाद के लिए छोड़ा है। सरकार ने ये बताया है मैं उन इंसानों में से नहीं हूँ इसलिए मुझे किसी पर कयास नहीं करना, मैं हूँ ना मैं खुद बाप दादे की विरासत इस्तेमाल की है और ना मैं अपनी विरासत अपनी औलाद को देता हूँ, ताकि लोगों पर वाजे हो जो रसूल की अजमत का राज था आले बैत की अजमत का भी वही राज है कि इनको बाप दादे से विरासत कोई नहीं मिली लेकिन फिर भी दुनिया के दिलों पर हुकूमत आले बैत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज पूरी दुनिया में बताओ हसन हुसैन की जो हुकूमत दिलों पर है वो किसी बादशाह की है? हर साल लोग लाखों रुपए करोड़ों रुपए खर्च करते हैं उनकी यादों को मनाते हैं, ये दिलों पर हुकूमत है कि नहीं? आइमा आले बैत की हुकूमत दिलों पर है, बादशाह बादशाह होकर हमेशा इनसे डरते रहे। रात को मैं मुताला कर रहा था सैयद मूसा काजम रजी अल्लाह ताला अन्हु के हालात, उन पर गौर किया। एक मरतबा हारून रशीद का जमाना और उनका जमाना एक है, ये बहुत सारे लोग जतुल्ला अलैह उसके साथ कहते हैं ना ये दुश्मनान आले बैत में से है और सख्त मुतसब आदमी है। हजरत इमाम मूसा काजम को गिरफ्तार किया है और वो जेल खाने में बंद करने के लिए ले जा रहे हैं, तो उसने कहा आए हुए हैं सरकार के रोजे शरीफ की ज्यारत भी कर लेते हैं। ये जिस तरह सर 14 की जंग में हाजी बने थे ना काबा गिराने के लिए गए थे लेकिन तवाफ करके वापस आ गए थे, वो सर 14 के जो हाजी थे ना उनको कहते थे ये सर 14 का हाजी है, मतलब हज करने के लिए नहीं गया था गोलियां चलाने के लिए गया था। इन्होंने कहा आए हुए हैं तो चलो सरकार की बारगाह की हाजिरी दे लें। तो आप हजरत मूसा काजम भी और हारून रशीद दोनों अंदर गए, वो कहता है अस्सलाम वालेका या इब्न अम्मिन, ए चाचे ने पुत्रा पापा ने माने बने
पापा जी अस्सलाम वालेकुम। अर्ज मूसा काजम बोलेगा अस्सलात वस्सलाम अलैका या सैयदी या अबती इला यौम अल क़यामा, ऐ मेरे अब्बा जी क़यामत तक आप को सलात व सलाम होता रहे, आप अल्लाह के रसूल हैं। बोली में फर्क पड़ गया। वो जो हुकूमत कर रहे थे वो सरकार को बुलाते और कहते हैं ऐ चचा के बेटे, कितना हद तक कामयाब कलिमा है। इसका मतलब उन्होंने दिन से सरकार को रसूल नहीं माना हुआ था। और हजरत सैयद मूसा काज़म ने जब ये जुमले बोले तो वो उनसे पूछता आपने अब्बा जी क्यों कहा है। उन्होंने कहा कि मैंने अब्बा जी इसलिए कहा है कि मैं सैयदा फातिमा की औलाद में से हूँ और सैयदा फातिमा की औलाद सारी नबी करीम अलैहिस्सलाम की औलाद है। ये चंद मरतबा मैंने आपको इमाम जाफर सादिक के हवाले से ये बात बतलाई हुई है, लेकिन एक मरतबा उनको भी पेश आया था। वो अब्बा जी थे और हज़रत मूसा काज़म उनके साहबजादे थे। अब वो उसने ऐसा किया, उस वक्त के एक बुजुर्ग थे जिनके पास उसने अपना एक जरी चुगा भेजा, सोने की तारों के में बुना हुआ था और काले रंग का था। वो चुगा उसने भेजा और वो साहब जो थे हज़रत मूसा काज़म के मुरीद थे, उन्होंने वो चुगा कहा अपने खादिम को ये जाके मूसा काज़म को दे आओ। ये मेरी नज़रों में सबसे अच्छा लिबास है, ये सोने की तारों से बना हुआ है, बड़ा कीमती है। हज़रत मूसा काज़म कहने लगे ये चुगा ले जाओ और वापस उसको दे दो और को इसको संभाल के रख लो, कभी तुम्हारे इसी हालत में काम आएगा। वो चुगा वापस ले आया, आके उस दरवेश के पास जमा करा दिया। बाद में एक उनका शागिर्द था, मुरीद भी था, खलीफा भी था, वो तरीकत से मुर्तद हो गया। मुर्तद तरीकत पहले भी पाए जाते रहे, आज भी पाए जाते हैं। उन्होंने उसको निकाल दिया कि तू खिलाफ शरा बातें करता है, ये दरबार शरीयत को कायम करने के लिए है, शरीयत के खिलाफ काम करने के लिए नहीं है, चले जाओ। उन्हें जाके उनके खिलाफ साजिश करना शुरू कर दी। शबो रोज़ जो उनके पास गुजारे, लोगों के पास गलत बातें और गलत तजर्बात दोहराता कि ये बुजुर्ग जो है इनमें ये खराबी है। हत्ता कि वो जासूसी करते करते हारून रशीद के पास जा पहुँचा। उन्होंने कहा ये तुम्हें बादशाह भी नहीं मानते, तुम्हें खलीफा भी नहीं मानते और पूरे मुल्क की जुकातें इकट्ठी होकर इनके पास आते, लोग चोरी चोरी इनको दे जाते। हालांकि ये अम्बाले ज़ाहिरिया में था, गवर्नमेंट कलेक्ट करती थी, अम्बाले मख्फिया में नहीं था कि जहाँ वो अपनी मर्जी से चाहें उसको इस्तेमाल करें। यह अम्बाले ज़ाहिरिया में था, अम्बाले ज़ाहिरिया का बाकायदा डिपार्टमेंट था और अब्बासिया के नज़दीक सबसे बड़ी जो आमदनी का जरिया था वो यही था। उसको जाके बताया ना ये तुम्हें खलीफा मानते हैं और सारे मुल्क के जो जकाते हैं इकट्ठी होके इनके पास आती हैं और ये उसको इस्तेमाल करते हैं, और बड़ी बात यह है कि जो तुमने चुगा फलां बुजुर्ग को दिया था वो उन्होंने मूसा काज़म को दिया, मूसा काज़म ने रख लिया है। इसका मतलब यह है कि वो सही मानों में उन चुगों के हकदार अपने आप को समझते हैं जो चुगे तुम पहनते हो। अब जनाब फटाफट उसने एक सरप्राइज विजिट की छापा मारा उस दरवेश की दरगाह पर और फटाफट कहा कि जितने मुलाजमीन है बाहर निकलाओ, बाहर आ गए। उसके बाद अपने मुलाजमीन को कहा जाके इसके अंदर जो कुछ है वो चेक करो। उन्होंने चेक किया, उन्हें कुछ ना मिला। उस वक्त वो कहता है कि वो चुगा जो मैंने आपको तोहफे के तौर पर भेजा था वो कहाँ है। हाँ मैं अभी दिखाता हूँ। उनका ये अभी ये सारे अंदर फिर के आ गए हैं, कहा इनकी नूरे बसीरत वाली जो आँख है वो बंद है, मेरी चीज़ें हर एक को नज़र नहीं आती, उनको नजर आती है जिनकी चश्मे बसीरत काम करती है। गए जाके वो चुगा उठा के ले आए, जब बादशाह के सामने आके रखा उनका ये रहा वो चुगा। अब वो मिन्नतें करें कि चुगा रख लो, लेकिन जो सैयद साहब का कहना था वो ये था कि मैं ये नहीं इस्तेमाल करता, ये एक जालिम के इस्तेमाल के लिए बना हुआ है, मैं जालिमों में से नहीं हूँ। वो बात भी आके राज खुला
फरमाया कि मुझ पर ये इल्जाम क्यों है कि मैं ज़कात लेता हूँ, ज़कात तो हमारे लिए है ही हराम, सारी दुनिया ले। पहले सहाबा किराम से लेकर आखिरी सहाबा किराम तक, उम्मत के करीब, क़यामत के करीब पहुँच तक, मुसलमानों के आखिरी मुसलमान तक, हर एक के लिए ज़कात दुरुस्त है, हर एक के लिए सदका वाजिबा दुरुस्त है। नबी पाक की औलाद और खातून ने जन्नत की औलाद के लिए क़यामत तक सदकात, सदकात वाजिबा हराम है। सदकात नफरी अमीर भी खा सकता है, गरीब भी खा सकता है। अब जनाब वो जो मसला था कि हम ना मैं सदका खाता हूँ ना मेरी आल खाती, बज़ाहिर तो मालूम ही नजर आई कि इतनी आमदनी है, ये सरकार की औलाद को अगर मिल जाए तो सरकार की औलाद दुनिया भर की सबसे ज़्यादा अमीर आदमी बन जाए। लेकिन अल्लाह का नबी होने के अज़्के से पता होना चाहिए कल होने वाला क्या है। ये इल्ज़ाम आले बैत रसूल पर आने वाला है कि ये ज़कात खाते हैं इसलिए अमीर हैं। अब तो मैं पता, हम ज़कात को आराम समझ, मेरे बाप दादे ने ज़कात इस्तेमाल नहीं की, मैं भी इस्तेमाल नहीं करता। ये नबी के इल्म का राज है, उसको पता होना चाहिए क़यामत तक क्या होने वाला है। अपनी आले बैत को बहुत सारे मामलात में अपने साथ नथी किया, अपने साथ नथी करने बज़ाहिर तो नुकसान नजर आया कि ज़कात बहुत बड़ा सोर्स ऑफ इनकम है इस्लामी तारीख में और इस्लामी हुकूमतों में, उससे अपनी औलाद को महरूम क्यों किया है। फरमाया इससे बाज रहेंगे क़यामत तक, इनका नाम भी बाकी रहेगा, काम भी बाकी रहेगा, मकाम भी बाकी रहेगा। अगर ये इस्तेमाल कर लेंगे तो इसका नुकसान ये होगा कि इनका दामन दागदार हो जाएगा। अल्लाह करीम, हमने आपकी तरफ कुरान भेजा है और ताकि हर चीज़ को वाज़े तरीके से बयान कर दें। अब इस वक्त इलेक्शन हुआ है, हर एक के लिए प्रोपेगंडा हुआ है, ये बहुत अच्छा सियासतदान है, मुस्तकबिल में जो कुछ होने वाला है उसका सही आइडिया इसके पास है। नबी ने कहा सारे झूठे हो, कल का पता उसको हो सकता है जिसको रब बताए। रब ने मुझे बताया है, मिसाल के तौर पर सयो जमुल जमो यल्लू न दुबुर, ये आयत जो है तो नाजिल हुई है जंगे बद्र के बारे में, लेकिन जंगे बद्र इस्लाम के तारीख में दूसरे साल हिजरत में हुआ है और ये मक्के की जिंदगी में आयत नाजिल हुई है। सयो जमुल जमो यल्लू न दुबुर, अनकरीब इनको शिकस्त होगी और ये पीठें देके भागेंगे। अरबों की तारीख में सैकड़ों जंगे हैं, पीठ दे के भागना कहीं साबित नहीं। अगर वो पीठ दे के भागे हैं तो सिर्फ मौला मुर्तजा की शमशीर के सामने, सिर्फ गुलामान मुस्तफ़ा की उन ताबनाक तलवारों के जलवे देख के घबराए हैं, वगरना अरबों की तारीख में पीठ दे के भागना साबित नहीं। अब आयत नाजुलिया मक्के शरीफ में उसका इजहार हुआ है मदीना तैयबा में। सवाल ये उठता है कि ये हुक्म वहाँ नाजिल हुआ है, नाफिज क्यों नहीं हुआ? का जिस नफाज की तारीख और होती है, नजूल की तारीख और होती है। आप अगर असम्बलियों में गए आए हैं या नहीं तो कम से कम असम्बलियों का कानून पढ़ा है। जब मुसवदा तैयार होता है तीन खांदियों से असम्बलियों में पढ़ा जाता है और तीन मरतबा पढ़े जाने के बाद जितने भी उनके लीगल एडवाइज़र होते हैं वो एडवाइस भी कर लेते हैं, जितने अपोजिशन लीडर होते हैं वो जितने भी जरा कर सकते हैं वो भी कर लेते हैं। उसके बाद बाकायदा हर किताब के ऊपर लिखा होता है टाइटल पेज पर कि इसका फलां महीने की फलां तारीख को सरबराह मुमलकत ऐलान करेगा, उस वक्त ये नाफिज होगा। बनने को वो सालों पहले बन सकता है लेकिन नफाज के लिए उसकी तारीख को इंतज़ार करना पड़ता है जो सरबराह मुमलकत की अपनी तारीख है। अब रब ने नाजिल कर दिया, हाँ मेरे महबूब कानून बन गया है, अब ऐलान करना तेरी अपनी मर्जी पर। जैसा कि सरकारों को ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्ला अल-मुवद्दत फिल क़ुरबा, मैं तुमसे कोई अजर नहीं मांगता सिवाय अपनी आले बैत की मोहब्बत के। तो दौरे हाजिर के एक दानिश्वर लिखते हैं, ये तो कुफारे मक्का इसके मुखातिब हैं, मैं तुमसे कुछ नहीं मांगता, मैं कहता हूँ वजूल खिताब का जो चैप्टर है यानी तरीका खिताब, उसकी रूह से इसके मुखातिब कुफारे मक्का हो सकते ही नहीं। मुझे ये मांगा है अजर, अजर उससे मांगता है जिसका कोई काम किया हो। कुफारे मक्का के मतलब की कोई चीज की ही नहीं है, ये तो जिन्होंने कलमा पढ़ा है, अजर तो उनसे मांगा जा सकता है। इसलिए वजूर खिताब के नुक्ते नजर से इसका मुखातिब सिर्फ मोमिनीन हो सकते हैं। ये आयत नाजिल हुई है मक्के शरीफ में, इसका निफाज हुआ है मदीना तैयबा में। वक्त इख्तिताम पजीर हो गया है।
قرآن اصل میں ایک ایسی کتاب ہے جو آپ کو علم بھی مہیا کرتی ہے، عمل بھی مہیا کرتی ہے، اخلاق بھی مہیا کرتی ہے، رحمتیں اور برکتیں بھی مہیا کرتی ہے۔ کوئی چیز ایسی بتاؤ جو اسلام میں پائی جاتی ہو مگر بال واسطہ یا بلا واسطہ، اصولی طور پر یا جزی طور پر اس کا حکم قرآن میں موجود نہ ہو۔ قرآن کہتا ہے لا رطب ولا یابس الا فی کتاب مبین، کوئی خشک یا تر چیز ایسی نہیں ہے جو قرآن مجید میں موجود نہ ہو۔ آپ سمجھیں کل کائنات کے غیب قرآن کے اندر ہیں، قرآن سرکار کے سینے میں ہے۔ اب علم کس کے سینے میں ہے؟ جس کے سینے میں قرآن ہے اسی کے سینے میں سارے علم ہیں۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا خاتمہ سچے دین پر کرے۔